हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू हरी टेक्निकल। मैं जी लॉर्ड श्री कृष्ण की पूरी तरह जी कार्विंग दिखाऊंगी। मैंने पहले से ही पार्ट वाइज करके दिखाया था। मैंने पहले से बता चुकी, मैंने एक चैनल में 2 रिलेटेड वीडियो अपलोड कर रहा हूँ, एक इलेक्ट्रॉनिक्स से रिलेटेड, दूसरे कारपेंटर रिलेटेड। अगर आपको इलेक्ट्रॉनिक्स से रिलेटेड वीडियो देखना चाहिए तो हमारे चैनल विजिट कर सकते हैं। उसके साथ साथ मेरे जो वीडियो होती है काफ़ी लंबी होती है, उसका ना कट करके अंदर ज़रूर देखिए। मैंने पहले ये रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि मेरे चैनल में जो नए हैं उनको रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, उन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, उसके साथ बेल आइकन ज़रूर दबाए।